आपको बताएंगे खांसी के साथ खून क्यों आता है, इसके प्रमुख कारण, कौन कौन सी जांच करानी चाहिए, क्या करना चाहिए और क्या नहीं, वैज्ञानिक तथ्य और सावधानियां। खून आखिर आता कहां से है, यह जानना बहुत जरूरी है आपके लिए। जब खांसी के साथ खून आता है तो जरूरी नहीं है कि वह हमेशा फेफड़ों से ही आया हो। खून इन जगहों से भी आ सकता है, फेफड़े या सांस की नली से, गले से, नाक से या पेट से। अगर नाक से अंदर खून बहा हो और वह गले में चला जाए तो खांसते समय वह बाहर आ सकता है। इसलिए सबसे पहले डॉक्टर यह पता करते हैं कि खून का वास्तविक स्रोत क्या है, खून कहां से आ रहा है। खांसी के साथ खून आने के मुख्य कारण, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन या संक्रमण। कई बार साधारण संक्रमण में लगातार खांसने से सांस की नलियों की छोटी रक्तवाहिकाएं फट सकती हैं। इसके लक्षण, आपको बुखार हो सकता है, बलगम आ सकता है, गले में दर्द महसूस कर सकते हैं, कमजोरी हो सकती है, कम मात्रा में खून आ सकता है। दूसरा कारण टीबी या ट्यूबरकुलोसिस हो सकता है। हमारे देश में खांसी के साथ खून आने का एक महत्वपूर्ण कारण टीबी भी हो सकता है। यदि 2-3 सप्ताह से ज्यादा खांसी है, आपका वजन कम हो रहा है, आपको रात में पसीना आ रहा है और हल्का बुखार भी रहता है और आप कमजोरी महसूस कर रहे हैं, तो ध्यान देने की आवश्यकता है। लंबे समय तक खांसी के साथ खून को